industry is trying to explore newer narratives through their craft. Whilst experimenting this change and the effect it has had on the flourishing industry, this panel will explore films and narratives' future in Pakistan and the role Karachi's diverse storytelling has played. Our first guest for today is a celebrated filmmaker and video producer who has worked on several projects for Coke Studio and MTV Pakistan. He has also recently delivered a crime thriller film that is also the biggest blockbuster of Pakistan and is currently running in the cinemas. Please welcome the director of Lal Kabutar, Mr. Kamal Khan. Our second guest is a screenwriter and director who is best known for making Namaloom Afraad, Actor in Law and Lord Wedding that speak about the socio-cultural issues in a thought-provoking manner. Please welcome Mr. Nabeel Qureshi. Fiza Ali Mirza is one of Pakistan's most distinguished producers and screenwriters. Her films Namaloom Afraad, Actor in Law, Namaloom Afraad 2 and Lord Wedding have been back-to-back hits, whilst also depicting the social injustice in our society in the most satirical manner possible. Please welcome Fiza Ali Mirza. Our next guest, Ms. Sadia Jabbar, is the CEO and creative director of Sadia Jabbar Productions. Her recent web series titled Shameless Proposal aims to raise awareness about the unspoken dilemma of arranged marriages in our society. And she is also famously known for her film Balu Mahi, which was released in 2017. One of the very few producers from Pakistan who is representing the current country currently in Hollywood and is quickly making a name for himself with productions starring Nicolas Cage, Elijah Wood and Margot Robbie is our next guest. He has also been an executive producer from Hollywood films Terminal, The Trust, The Last Full Measure, Strive and The Inventor. Please welcome Mr. Habib Paracha. Another renowned woman in the industry, and our next guest, Bea Gul, is a screenwriter and director and has created critically acclaimed TV plays such as Talqiyan, Pehchan, Kaun Kamar Aara, Firdaus Ki Dozak, and Darsi Jati Hai Sila, among which Talqiyan and Pehchan have been constantly run on air due to their mass popularity. Please welcome Bea Gul. Finally, our moderator for this overwhelmed panel is an artist, musician, academic, and filmmaker. His multifaceted career spans two decades as he is currently an assistant professor at Zabist in the Department of Media Sciences and also a member of the Chantara Orchestra that is currently redefining the contemporary music scene of Pakistan. A round of applause for Mr. Baba Sheikh. Hello everyone. Microphone. Okay. Good. Can everybody hear us? Okay, perfect. I think microphones galiban kuch kam zyada agar honge to kuch sharing is caring type business will happen. Okay, good stuff. First of all, I welcome you guys to Zabist. Thank you for taking the time. It's a real honor for all of us collectively to welcome you here. Guys, one more time, please. Has to be. And you know why this little gathering over here that we're having today is so special is because this collectively is the face of that change that is actually taking place. Achha, change ki ek badi mazi ki baat hai ke jis waqt प्रोसेस में होता है उस वक्त आपको नहीं पता चलता. यूजुअली 5-6 साल बाद एक डेकेड बाद आपको अंदाज़ा होता है कि एक ख़ास मूवमेंट ये शुरू से होता है. ये आप
पुरानी आर्ट मूवमेंट सिनेमा की मूवमेंट्स इन सब चीज़ों में देख रहे होते हैं, क्या आपको जब वो चीज़ एक्चुअली कल्टिवेट और डेवलप हो रही होती है उस वक्त उसका अंदाज़ा होता नहीं? सो आई रियली फील दैट दिस इज़ द फेस इफ नॉट ऑल ऑफ इट अ बिग मेजॉरिटी ऑफ द फेस ऑफ वॉट इज़ एक्चुअली डिफाइनिंग पाकिस्तानी सिनेमा राइट नाउ. And I think that's a good preamble for us to start. There's a few, so basically I wanted this panel to be less of a panel and more of like a conversation. And of course, hamara asal maqsad yahi hai ki hamare jo students hain yahan pe, jo ki zyadatar participants hamare saath honge, of course, they should actually walk away this evening with a little takeaway. Ke koi ek ज़रूर कोई उनके पास कोई ऐसी बात, अगर आप में से किसी से भी उनको कोई एक बात मिल जाती है तो हम सक्सेसफुल हो जाते हैं अपने इस पैनल डिस्कशन के अंदर. एंड आई थिंक अभी हम बोर्ड रूम में बैठे हुए इंतज़ार कर रहे थे टू कम हियर, तो वो हमारा पैनल कुछ ऑलरेडी शुरू हो चुका था. बट जस्ट टू रिएटरेट, सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई थिंक करंटली एज इट वॉज इंट्रोड्यूस्ड ऑल्सो, this is the revival of Pakistan, it's dubbed as the revival of Pakistani cinema. Now isme jo core words hain Pakistani cinema ke alawa, that's revival. And so this country, this nation has seen past of cinema in the past, you know, and what really happened, what went wrong, us pe obviously मेरा ख्याल किताबें मौजूद हैं, आर्टिकल्स मौजूद हैं, तो उस बारे में हम इतनी बात नहीं करेंगे. बट आई थिंक इट वुड बी फेयर कि अगर हम थोड़ी सी देर, इफ़ यू कैन जस्ट रिफ्लेक्ट ऑन व्हाट दोज एलिमेंट्स आर दैट कैन लीड टू यू नो द डाउनफॉल ऑफ सिनेमा और सॉर्ट ऑफ यू नो इट जस्ट लूजिंग इंटरेस्ट. एंड ऑफकोर्स सिनेमा की पावर उसकी ऑडियंस होती है, तो ऑब्वियसली यू नो, एंड दैट लीड्स अस टू आर our topic today, which is, you know, narrative, the narrative that actually fuels our films. तो उसके बारे में अगर बात करें कि हम ये revival अगर हो रहा है तो उसमें कौन सी ऐसी चीज़ें और कौन सी ऐसी चीज़ें नहीं हैं. So, yeah. खुला है जी. अस्सलाम वालेकुम. Thank you so much. आपने बुलाया जी आज और माइक भी दिया है कि बोल लें. Babar, I don't see it, I won't call it as a revival of cinema as such. Uski wajah ye hai ki dekhiye, baal mere safed hain to usse aap logo ko andaaza hoga ki I know something about the previous films. Shaheed bani ek zamane mein, Mutthi bhar chawal bani, Zarqa bani. Ek waqt tha, ek daur tha, wo filmein banti thi. Lekin अनलाइक अदर सिनेमा के जो हमें एग्जाम्पल्स हमारे नेबरहुड में मिलते हैं, लाइक बॉलीवुड है, ईरानियन सिनेमा है, हॉलीवुड, यूरोपियन सिनेमा है, उनकी कंटिन्यूएशन है सिनेमा की. तो हमारा सिनेमा तो यू नो देर वॉज नथिंग टू प्रोसीड ऑन टू इट. इट मुझे लगता है वो वक्त इट फिनिश्ड, इट गॉट फिनिश्ड, इट्स नॉट देयर एनी मोर. एंड आई वुड कॉल इट अ न्यू बिगिनिंग मे बी ऑफ सिनेमा, नॉट द रिवाइवल एज सच. तो एक नई बात चली है, एक नए अंदाज से चली है, विच इज़ एक्सलेंट. बहुत अच्छी बात है कि इतना दम था कि एक नई चीज़ फूटी है उसमें से. और कंटिन्यूएशन मुझे कोई दिखती नहीं है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको हम लेकर चले थे. जो फिल्में अब बन रही हैं वो नई हैं, और मैं किसी इस लिहाज से नहीं कह रही कि बुरी थी या अच्छी थी या वो बुरा था या अच्छा था. वो एक दौर था, वो बीत गया, उसका आज से मुझे कोई ताल्लुक, कोई जुड़ी हुई कोई चीज़, आई डोंट सी अ लिंक एट ऑल. तो आई वुड लाइक टू कॉल इट अ न्यू बिगिनिंग ऑल टुगेदर, दैट्स व्हाट आई थिंक. गुड, नबी, फिजा, कमाल, वुड यू लाइक टू? आई मीन द ओनली थिंग आई थिंक आई डू एग्री विद यू. आई थिंक फॉर जनरेशंस ऑडियंसेस हैव नॉट बीन टू सिनेमा. So we're really teaching audiences what the cinema going experience is, and that's what we're fighting, especially now with the digital age. It's even tougher, but I do agree, I don't think we're reviving from anything, but it's a new beginning. So, yeah, so I think internationally also, I mean, if we look at it in retrospect, back in 2009-10 when companies like Red and Ari from Germany, and Red otherwise, when they started this innovation
जब एलेक्सा लॉन्च होता है तो उस वक्त हम देखते हैं कि इंटरनेशनली एकदम फिल्म के पट्टे से, जिसको आम जबान में कहते हैं, पट्टी से जान छूट के आपकी जो है वो यूएसबी या टेराबाइट्स के ऊपर इंफॉर्मेशन जब आना शुरू होती है, दैट इज़ अराउंड द टाइम वे आई लाइक टू यू नो माई टू फ्रेंड्स ओवर हियर, जिनका मेरा ख्याल है कि जितना मैं बात करूँ उतना कम है. सबसे बड़ी आर्ट के लिए जो चीज़ होती है ना दोस्तों, वो होती है कॉन्ट्रीब्यूशन. सो सबसे ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूशन आप दोनों की है इस पूरे पैनल में. तो 2012 के अंदर नामालूम अफराद वॉज नॉट मच आफ्टर द इंटरनेशनल डिजिटल रिवाइवल एंड दैट मेड इट दैट काइंड ऑफ ऑल्सो एम्पावर्ड, आई थिंक आई यूज द वर्ड एम्पावर्ड ओवर हियर, एम्पावर्ड ऑल द फिल्म मेकर्स टू एक्चुअली गो आउट एंड स्टार्ट शूटिंग नैरेटिव्स. तो वो भी एक आपने वो चीज़ की थी, तो वो एक्सपीरियंस आपका कैसा रहा, हाउ टू ब्रिंग दैट स्टोरी टेलिंग टू द फोर? हेलो, अस्सलाम वालेकुम. बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतना ज़बरदस्त तारुफ दिया है, शर्मिंदगी हो रही है मुझे एक्चुअली. नहीं शर्मिंदगी ऑनेस्टली. पर जो आपने डिजिटल फिल्म मेकिंग की बात करी है, ऑब्वियसली आई थिंक हमारे लिए जो फिल्म बनाना पॉसिबल हुआ है वो इसीलिए हुआ है कि डिजिटल कैमराज जो हैं वो आ गए थे. बिकॉज जब 35mm पे काम हो रहा था या फिल्म पे काम हो रहा था, तब हम जैसे लोग तो असिस्टेंट ही होते थे एड्स में, असिस्ट करते थे लोगों को, ठीक है, और सोच भी नहीं सकते बिकॉज अफोर्डेबिलिटी नहीं थी उस वक्त. खाली शुएब साहब फिल्म उन्होंने बनाई थी, जो कि बहुत बड़ी बात थी कि उस दौर में उन्होंने फिल्म बनाई थी. तो मुझे याद है कि जब DSLR कैमराज नए नए आए, तो आई वॉज वर्किंग इन जियो दैट टाइम. सो माई DP राणा कामरान, यू नो हिम वेरी वेल. तो उसके साथ हमने जो है ना वो DSLR कैमरा पे दो शॉर्ट फिल्म्स बनाई, जो कि BNN में डायरेक्ट करता था, तो उसके लिए एक पेंडोरा और दी प्रेसिडेंट. तो जब वो उस पर कैमरा से बनाई, उसको देख के थोड़ा सा हमारा कॉन्फिडेंस आया, हमें लगा कि यार ठीक है, इंडी फिल्म मेकर थे हम लोग अगर DSLR पे भी फिल्म बना सकते हैं सिनेमा के लिए. तो दैट टाइम आई केम टू फिज़ा, मैं और फिज़ा बहुत पुराने दोस्त हैं, तो मैंने उसको बताया कि यार मैं फिल्म बनाना चाह रहा हूँ, और अभी मैंने जियो पे वो जो चीज़ बनाई थी वो बड़ी अच्छी लग रही है और ऐसा है, तो हम बनाते हैं, इसको भी फिल्म बनानी थी. तो मैंने पिच अपनी, मुझे याद है उस वक्त, इस तरह से रखी थी कि यार 50 लाख तक मैं बना दूंगा फिल्म इस कैमरा पे. लेकिन मुझे याद है इवेंचुअली वो फिल्म काफ़ी पैसों में ज़्यादा जाके बनी. इनफैक्ट हमने वो फिल्म एलेक्सा पे बनाई, बिकॉज मीनवाइल जब हम लोग काम कर रहे थे तो एलेक्सा लॉन्च हो गया, तो हमने सोचा यार चलो ठीक है कि हम एलेक्सा पे बनाते हैं, ज़्यादा प्रोफेशनल हो जाएगा. राणा ने भी हिम्मत दिखाई, उसने भी कैमरा खरीदा. तो डेफिनेटली आई थिंक डिजिटल फिल्म मेकिंग का बहुत बड़ा किरदार है कि हम लोग जो है वो अब फिल्म्स बना रहे हैं, और भी बहुत सारे लोगों के लिए अफोर्डेबल हो रहा है फिल्म बनाना. अस्सलाम वालेकुम जी, इट्स ग्रेट टू बी हेयर, एक्स्ट्राऑर्डिनरी एनर्जी एंड आई फील प्रिविलेज्ड ऑनेस्टली. थैंक्स फॉर ऑल द रिस्पेक्ट एंड लव दैट वी रिसीविंग है. When it comes to digital filmmaking, I say अल्लाह मियाँ के बाद अगर किसी ने हमें फिल्म मेकर बनाया है दैट्स डिजिटल. सो उसके अलावा हमारे बस की बात नहीं थी. तो या वी हैव ऑल आर लव एंड रिस्पेक्ट फॉर दीज कैमराज विच हैव नाउ मेड आर लाइव वेरी वेरी ईजी टू एक्चुअली गो ऑन एंड परसू द ड्रीम्स एंड ऑल ऑफ यू कैन नाउ यू नो फ्राम योर फोन्स फॉर दैट मैटर मेक फिल्म. सो द वर्ल्ड चेंज्ड एंड थैंक्स गॉड 35mm is over. Well, as much as we romanticize about 35mm, and I think people like... For romance, it's good. Yeah, well, romance is good. People like Nabil and myself who've seen actually that point. In fact, I consider myself very lucky because I came in at a point where I saw the last 5 years of 35mm being used commercially. And I saw that that going away and digital coming in. Of course, you have the hardcore romantics like Tarantino still who refuse to recognize anything that's digital. They still want to shoot. Yeah, I'll add here, when we were younger, for us to go on to a 35mm shoot used to be like a privilege. So agar hame koi kehta tha ki ye TVC hai, ye 35 pe ho raha hai aur aapko paise nahi milenge, to hum jaake kaam kar lete the ki hame camera dekhne ko milega. जो 35mm के व्यू फाइंडर में आंख लगाता था उसको 1000 रुपए देने पड़ते थे और सेट पे मिठाई भी लाके देनी पड़ती थी. दैट वाज जस्ट अ कस्टम, इट वाज अ ट्रेडिशन बिकॉज़ इट वाज एक्चुअली पुट ऑन दैट पेडेस्टल. अच्छा, तो होता यही है कि सोसाइटीज में, ट्रेंड्स में, जब भी पेडेस्टल से कोई चीज नीचे आके कॉमन नॉलेज बन जाती है, कॉमन ग्रास्प में आ जाती है, तो उसका ऑब्वियसली एक बहुत पॉजिटिव मुस्बत किस्म का इम्पैक्ट होता है सोसाइटी के ऊपर. आई थिंक दैट्स एग्जैक्टली व्हाट्स एक्चुअली हैपेंड.
which also brings me to sort of the cusp of my two questions. Agle sawal pe jaane se pehle mujhe lagta hai ki since the name of this forum we are having this evening is also related to narrative and Taimur Saab, Mehwish, Shahjahan, myself are also going to bug you guys again later in the year because there's something that we want to talk more about narratives and this is kind of a preamble to that. So, mujhe is shahar ka, is metropolitan city ka, ek bahut mazedar mera khayal flavor milta hai. In your films, Nabeel, and very recently in Kamal's film. कमाल की फिल्म लाल कबूतर जिन्होंने अभी तक नहीं देखी है मेरी आजिज़ाना गुजारिश है कि ज़रूर फ़ौरन जाके देखें एग्जैक्टली एंड आई थिंक या एंड आई हैव ओनली हर्ड गुड थिंग्स एंड आई हैव सीन गुड थिंग्स ऑन द स्क्रीन माई सेल्फ सो वॉट इज़ दैट सॉर्ट ऑफ एनर्जी और वॉट इज क्योंकि ये हमेशा से होता है इफ़ यू टॉक अबाउट न्यूयॉर्क यू हैव पीपल लाइक जिम जारमोश हु इज़ ऑल्सो टॉट इन आर कोर्सेज you have people like Jarmusch, you have other contemporary filmmakers. If you talk about the West Coast, if you talk about Rome, aap purani sari baatein kare to ab mujhe lagta hai ki Karachi hamare narratives ke andar bahut shadid tarike se shamil hota hua nazar aaya hai. If you guys would also like to talk about that since you guys have actually made films that are based around Karachi, I find that prolific. Once you start talking, you'll, I think, yeah, okay. I mean, I grew up here, so it's the only thing, only place I know. I was in LA, I went to film school then, I could have pursued a career there. But I knew that place was alien to me, the people, the stories. So yahan pe, what's great is after my feature film that is playing right now, people appreciating the details. Wo ek scene hai jisme Ahmed Ali gali ke andar wo kachra upar se koi phenkta hai. That was not in the script. That was something Moazmi and I were like, okay, what can we do here? We threw that in. So it's just great to know that people are also appreciating these details. So that's all I know, actually. That's all that inspires me. Every time I'm on the road, there, I'm looking at locations, looking at faces, and it's my inspiration, if I can call it that. And again, it's thanks to these guys with Naamaloom Afraad, you realize, ke, okay, this can be done. You can, Mumbai mein ek Mumbai Noir Satya started, Anurag wrote that and then he went on to kind of work more on that. So I'd love to see a Karachi Noir genre like born out of our work. Yeah, I think that's pretty much happening because yeah. If you see also how that changes with Ram Gopal Verma at the turn of the millennium with a film like Company. I think that became the leading narrative for that genre. And the fact that some trivia out there, okay, the DOP actually shot without any lights, huh? So it's all natural light. If it's tungsten 60 watt ka bulb, so it's tungsten 60 watt ka bulb. Sure, you want to add? Sure, please. I just wanted to add to this that, you know, Karachi is a city of 20 million plus people. And that's 20 million different stories. And you know, there are countries that don't have this population, and for us, if we can even just focus a movie based on, as you guys have done with these two movies, Lal Kabutar and with Naamaloom Afraad, being centric to one city, there's enough of a population and enough of a market that is going to accept it. Because when movies banti hain bahar, unka itni badi market nahi hoti, aur itne log nahi hote who will necessarily relate to this. So Naamaloom Afraad, for even me, halanki I spent half the year outside Pakistan, I really enjoyed it. And I was laughing and it was relatable for me, ki ji waqai is tarah hota hai. And Lal Kabutar I have not seen as yet, but I'm really looking forward to seeing that because I've heard very good stuff about it. So we have a lot of stories like this, which some are real, some can be made up, which are stories that we all face every day or we hear about every day. And generally those make the best movies because those are things that our people have already experienced or heard about. So you don't really need to get so creative that you have to have something completely out there. There's enough real stuff out there which, you know, makes good stories and then good movies. So. I was speaking to an artist a few months back. Artist is from Lahore, musician. Told me that he comes to Karachi to get his batteries recharged. And he says ki tum log ko to qadar nahi hai apne shahar ki because hum log aate hain aur I come there, I got a small place somewhere in Clifton, I'm sharing
and I come here and I get all my batteries recharged to work on new songs, new content, etc., etc. And that kind of really hit me and took me back to sort of my student era when I made my first short film, which was about Karachi. But realizing that, and you know, I think it's whatever happens doesn't, it's not just, I don't believe in coincidences personally as a person. I feel that it's all a string of things and events that actually come to you, almost like an edit timeline. But mujhe lagta hai ki uske kuch arse baad hi maine, in fact, Lal Kabutar bhi dekhi, and you know, there is this untapped energy. Sadia, would you like to talk about that coming through in film narratives, especially like yours? Sure. अच्छा मेरा एक्सपीरियंस अभी सिर्फ एक फीचर फिल्म का है और जो डिजिटल आपने मेंशन की है उसके अलावा मैं थोड़ा सा ये बोलूँगी कि मेरी जो नई फिल्म आ रही है जिसका टाइटल अनाउंस किया हुआ है मिडिल क्लास वो कराची पे है लेकिन बालू माही जो डायरेक्टर ने मेरे साथ काम किया वो उनका कॉन्सेप्ट था उन्हीं का कॉन्टेंट था और हमने कोलैबोरेट किया था तो थोड़ा सा मुझे ये लगता है कि फिल्म मेकर चाहे वो कराची पे फिल्म बने या पंजाब पे बने या रिलेटेड टू एनी अदर सब्जेक्ट वो उस पर ही बनेंगे जो फिल्म मेकर को अपने दिल से निकलेगा या वो फील करेगा कि अच्छा ये स्टोरी बतानी चाहिए फिर उसके बाद ये डिपेंड करता है कि जैसे ग्लोबली कंटेंट में जो चेंजेस आ रही हैं जो कि हम सब देख भी रहे हैं उनसे अवेयर हैं तो अभी आपने जो पहला भी क्वेश्चन किया था कि व्हाट वेंट रॉन्ग या ऐसा क्या हुआ तो मैंने अंदर बोला था कि इस पर हम क्या बात करें क्योंकि हम अवेयर नहीं हैं पुरानी फिल्म इंडस्ट्री से हमने काम नहीं देखा सर शोएब का शायद मैंने वो खुदा के लिए देखा खुदा के लिए वाज एक्चुअली द फर्स्ट द माइलस्टोन in the late 90s that was the first step towards revival, the modern revival. agar baat kare to honestly speaking aisa lagta tha ki filmmakers writers aur actors to pata nahi kahin aur se aate hain aap apne aas pass keh bhi nahi sakte ki film banani hai maine national college of arts se graduation ki hai aur wahan pe chote jo hum kaam kar sakte the wo kiye uske baad maine in fact prague se ek choti si workshop li thi filmmaking ki फिर जब इन लोगों के फिल्म्स आए बीच में हमायों सईद की भी और लोगों की भी फिल्म्स आई तब पता चला कि अच्छा फिल्म हम बना सकते हैं या एटलीस्ट ट्राई कर सकते हैं तो आई गेस अब एटमॉस्फेयर एनवायरनमेंट सब कुछ काफ़ी चेंज हो गया है कि यंग भी पढ़े लिखे भी लोग आ रहे हैं एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं और अच्छे सब्जेक्ट चूज़ कर रहे हैं अब वो डिपेंड करता है कि उन सब्जेक्ट के साथ जो हम अंदर भी बात कर रहे थे कि फाइनेंशियल फिजिबिलिटी भी अटैच है ये मैं इसलिए कहना चाहती हूँ कि आपने कहा यहाँ बहुत सारे यंग लोग हैं जो ये जानना चाहेंगे जब मैंने बालू माही बनाई थी तो मुझे आइडिया नहीं था कि बजट्स कैसे कंट्रोल करने हैं जब बजट्स कंट्रोल नहीं हुए फिर मुझे ये भी आइडिया नहीं था कि अगर फिल्म बॉक्स ऑफिस पे इतना बॉक्स ऑफिस नंबर नहीं दे पाएगी तो इसके बावजूद फिल्म आपको पैसा दे के जाती है और वो कौन से प्लेटफॉर्म है वो भी मुझे अब पता चले जो कि पहले नहीं थे आइदर इट्स टीवी है डिजिटल है नेटफ्लिक्स है आईफ्लिक्स है एवन राइट्स हैं मतलब बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं जो अवेलेबल हैं आप अनअवेयर होते हो उनसे तो इट्स अ प्रोसेस जिसमें आप बहुत सारी चीज़ें जानते हो और जो आपके कोलीग हैं वो आपको इंस्पायर करते हैं फिर आप नेक्स्ट प्रोजेक्ट पर जाते हो बिल्कुल एंड आई जस्ट लाइक टू सॉर्ट ऑफ बिफोर यू I just want to add sure, because please. I'm not from Karachi. I wasn't born here. I was born in Lahore and brought up there, and I moved to Karachi. तो आपने जो कराची की बात की कि आप लोग तो यहाँ की मिट्टी से यहाँ के मैं आपके खून में दौड़ता है सब कुछ तो मैंने बाहर से आके वो एनर्जी को फील किया आई थिंक कि उससे ज़्यादा बढ़कर एक स्टेप ये होता है कि यू टेक अ सिटी वट एवर सिटी जैसे अभी सादिया ने कहा एज अ कैरेक्टर इन द फिल्म इट्स सेल्फ उससे फिर दूसरे कैरेक्टर्स जो आप ड्रॉ करते हैं वो उससे बातचीत करने लगते हैं कम्युनिकेट करने लगते हैं तो सिटी इट्सेल्फ यू नो इट कम्स अप एज अ कैरेक्टर जैसे अगर विशाल की फिल्में देखी जाएं एंड ही वेंट ऑन मेकिंग शेक्सपियर हैदर जो उन्होंने बनाई सो द कश्मीर इट्सेल्फ इज़ अ कैरेक्टर द होल स्टोरी सेट according to that character I'm sure I haven't watched Lal Kabutar yet but I've heard great things about it mujhe lagta hai ki that's what they've done what Fiza and Nabeel have done you know say they take the city as a character that's very important jaise Sadia ne kaha Lahore ho ya Sialkot ho and how that reflects on the characters of the film themselves that's true yaar ek badi mazey ki baat is waqt aur this question is fully loaded and waiting to be answered from especially you guys who are actually making films filmmaker bada abhi it's like a hip trendy word to throw around what do you do man I'm a filmmaker you know but actually you know agar aap uske crux mein jaye to kisi ne jisne feature length film banayi hai wo filmmaker kehlayega ghaliban aur aajkal ki zamane se agar usko reappropriate karna chahe aap to ghaliban wo log jinka zikr imdb pe jab aap likhein search pe to kuch aa jaye ki embarrassment na aa jaye ki ha so anyway to
यार फिल्म अब ये हम लोग देख रहे हैं इस वक्त एक बड़ी क्रॉस आई लाइक टू कॉल इट दैट क्रॉस पॉलिनेशन बिटवीन द ड्रामा इंडस्ट्री आप लोगों की स्क्रिप्ट्स जिन लोगों ने लिखी हैं और जिस तरह उसको स्क्रीन के लिए नबील ने अप्रोप्रिएट किया सेम गोज फॉर यू कमाल यू हैड योर स्क्रिप्ट रिटन फ्रॉम समवन हु had nothing to do with prior experience in terms of writing for Pakistani cinema or Pakistani screen as per se. You know, wo kaun si cheez hoti hai, yaar, jo usko graduate karwa deti hai film lagne ke liye. Samajh rahe hain aap log mera sawal ki ye drama nahi hai yaar, ye film hai. Achha, hum log apne script khud hi likhte hain, actually. To, I think uske liye film mein dekhna bada zaruri hai. ऑब्वियसली अगर आप ड्रामा बना रहे हैं कर सकते हैं तो आप एक शेप में ढल जाते हैं आपके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है बाहर निकल के बिकॉज स्क्रीन प्ले इज टोटली डिफरेंट चीज़ है ड्रामे में आपको कहा जाता है थोड़ा लंबा कर दें इसको सीन को लंबा कर दें फिल्म में आपको छोटे टाइम में बहुत ज़्यादा चीज़ कहनी है दो घंटे के अंदर पूरी कहानी बतानी है तो अगर हम अपनी बात करें तो मुझे लगता है हम लोग बहुत ज़्यादा फिल्मी लोग हैं हमने बहुत फिल्में देखी हैं तो थोड़ी बहुत समझ है और हम तो बाय एक्सीडेंट ही राइटर बने ऑनेस्टली स्पीकिंग जब हम अपनी पहली फिल्म लिख रहे थे तो हमने शुरू में ही सोचा था कि यार ठीक है हमारे पास स्टोरी है वी हैव अ आइडिया तो हम लोग स्क्रीन प्ले लिखते हैं और फिर डायलॉग्स यार किसी से देखेंगे कोई अच्छा राइटर हो जो अच्छे डायलॉग्स लिखता हो उससे लिखवाएंगे तो जब हमने स्क्रीन प्ले ख़त्म किया ना तो काफ़ी डायलॉग्स ऑटोमेटिकली ड्यूरिंग स्क्रीन प्ले आ चुके थे अब हमने सोचा यार ये बुरे तो नहीं लग रहे इतने हंसी भी आ रही थोड़ी बहुत और फिर हमने सोचा यार अच्छा फिल्में लिखी किसने हमने सोचा किसी ने भी नहीं लिखी तो उन्होंने जब किसी ने भी नहीं लिखी यार तो हम पहली बार लिख लेते हैं फेल भी हुए तो कम से कम ये रिग्रेट होगा कि यार खुद एफर्ट की थी खुद का फेलियर है ये नहीं है कि बाद में मे बी मैं आपसे लिखवाऊं और बाद में रिजल्ट अच्छा नहीं आया तो मैं बोलूँगा यार आप क्यूरियस हो गया तो एटलीस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी मुझे लगता है वो एज ए राइटर हमने खुद ले ली लकीली वो फिल्म लोगों ने देखी लोगों को फिल्म लगी जो सबसे आई थिंक एक इंपॉर्टेंट बात थी नाम अनुराध की वो ये थी कि लोगों को लगा कि यार ये फिल्म है ठीक है और पसंद की लोगों ने तो उससे कॉन्फिडेंस आया उसके बाद अब मज़े की बात ये थी कि जब पहली फिल्म बना रहे थे तो सोचा ये था कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में और इतने वसाइल में ज़िंदगी में एक फिल्म तो बना ही लेंगे अल्लाह ने वो बनवा दी अब जब वो बन गई और वो हिट हो गई तो लोगों की एक्सपेक्टेशंस आ गई अब दूसरी फिल्म किसी भी फिल्म मेकर ने सोची भी नहीं होती है मुझे लगता है आपने पहले ये सोचा हुआ होता है कि यार ज़िंदगी में एक फिल्म तो बनाऊंगा तो उसकी कहानी शायद आपके पास होती है लेकिन आगे की कहानियाँ नहीं होती तो इसलिए फिर प्रेशर भी आया फिर हमने एक पूरा साल ब्रेक लिया और नया एक्टर इन लॉ जो बनाई उस दौरान हमने सारी चीज़ें लिखी तो इस तरह की एक पूरी हमारी जो है जो जर्नी रही है आई वुड लाइक इफ मुझे लगता है कि राइटिंग अगर इफ़ यू आर लकी एंड यू एक्सीडेंटली फॉल इनटू इट देयर इज नथिंग बेटर दैट यू कैन फॉल फॉर यू नो यू विल ऑलवेज थैंक योरसेल्फ टू बी इन दैट स्पॉट वे यू कैन एक्चुअली गो ऑन एंड राइट समथिंग चाहे कि वो फिल्म हो चाहे वो कोई नज़म हो चाहे वो आपके अपने थाट्स हों लेकिन जब आप कोई चीज़ लिखते हैं वो बहुत एक एनरिचिंग एक्सपीरियंस होता है तो वो हमें शुरू में नहीं पता था हम जाहिल थे उस तरह से हमने जब पहली फिल्म लिखी और हमने उस एक्सपीरियंस को एक बार फील किया हमने देखा कि हम उस जर्नी से गुजरे हैं ऑब्वियसली हर काम के अंदर कहीं ना कहीं वीकनेस होती है जो चीज़ आप पहली बार करते हैं कभी परफेक्ट नहीं हो सकती तो इसलिए हमने फिर उसको एक एक्सरसाइज से गुजारा वी स्टार्टेड मीटिंग पीपल और हमने अपने डिफरेंट तरह के दोस्तों के साथ डिफरेंट एजेस के डिफरेंट सोशल बैकग्राउंड्स के दोस्तों के साथ बैठ के उसकी रीडिंग्स की और फिर उनके रिएक्शंस देखे और फिर हमने देखा कि इसमें कहीं पे कोई कॉमन प्रॉब्लम तो नहीं आ रही तो कई जगहों पे आई कॉमन प्रॉब्लम तो हमने कहा यार अगर ये सबका अलग अलग सिटिंग में एक चीज़ आ रही है तो देर हैज़ टू बी समथिंग रॉन्ग विद दिस सो यू हैव टू क्रिटिकली ऑल्सो लुक एट योर वर्क एंड सी इफ देर इज समथिंग रॉन्ग अबाउट इट एंड राइटिंग इज री राइटिंग इट्स री ड्राफ्टिंग सो ऑब्वियसली यू हैव टू कंटिन्यू टू ड्राफ्ट एंड ड्राफ्ट एंड ड्राफ्ट टिल यू गेट मे बी विद ड्रामा बिकॉज देर इज सो मच प्रेशर विद द चैनल्स दैट यू नो वन हैज़ टू गिव अ बिग क्वान्टिटी So you sometimes let go of quality, but not all writers in drama are doing that. It is the same thing with film. Sometimes you see people letting go of quality in film writing too. But if you are doing it for the sake of love, if you're making films for the sake of love and passion, then you have to go through. Don't, if you're doing it for your commercial reasons and you know you'll be paid for this job, that's a different story. But agar aap apne liye kahani likh rahe hain to aap bar bar jaake zarur dekhenge, that's something that works with the story, I think. That's wonderfully said. Yeah. Habib, would you like to add to that? Yeah. Dekhen, number one, obviously, writing is what defines the story. So the most important thing in a film is the story. And dramas jo hai, a lot of times networks
have their own reasons ke why they make a drama a certain way or the other. Netflix ke jee dusre network ke upar ek competitive drama chal raha hai, they need something uske against, to us hisab se unhone banana hai, similar type and all. But in a movie, you know, you have to have that freedom, and that is what defines the movie. So I think you guys did a very good job of that with your movies, and for future movies also I would suggest the same to anyone else who is looking out here to make movies, ke sabse zyada zaruri cheez jo hai na wo hai ke aapki writing jo uski hai wo kaise hai. The story has to be very coherent, the story has to make sense from beginning to end, and I think jab aap wo kar loge but the rest of it automatically falls more into place. Absolutely. So obviously due time given to the script. Kamal, question for you, man. So do you think for you, since this was the first experience, fresh out of the box experience, do you think for you it was the moments, was it the timing, the rhythm that we keep telling our students, hum jo editing thi ya phir ek bahut cinematic kism ke bade bade frame the, wo kya cheez thi jo film banati hai yaar? For me it was the performances and the story. I think if you believe the characters, sometimes people even forgive the plot holes. So I think characters are super important, and that's a personal thing, and that's something I concentrated on with this film. I think we were talking about it earlier also, okay, Sadia and I were talking that people will forget if your performances are good, if your characters are believable, then it's okay if you're low budget, it's okay if you didn't use an expensive camera. Recently Steven Soderbergh shot a whole feature film on the iPhone, and the film's great, great performances, great story. So for me personally, that is very important, that the characters need to be believable, your audiences need to be emotionally invested in those characters, and I think that makes for a good movie. That's great. That's great. Before we go towards the end of the session, I'd like to pose another question out to our forum here. Ji, sorry, please. अच्छा पहले ये बात कभी की नहीं गई. फिल्म में हम लोग एक्टर्स को देखते हैं या डायरेक्टर और प्रोड्यूसर भी दो तीन बात करता है. पूरी फिल्म में एक होता है प्रोडक्शन क्रू, जिसमें एक स्पॉट बॉय से लेके एक वो शख्स जो शायद ड्राइवर है, उसकी इतनी मेहनत होती है और इन सब के फिल्म्स में वो होगी, लेकिन कोई उसके बारे में बात नहीं करता. ये कहना बहुत आसान है कि फिल्म थैंक यू सो मच. ये मैं इसलिए कहना चाह रही थी कि बालू माही जो भी हमने फिल्म की, आप एक बार देखिएगा अगर कुछ देख सके या हिम्मत हो, उसके अंदर जो क्रू था, ट्रस्ट मी, एक सबसे बड़ी बात पहले मैं उनकी अच्छी बातें बताती हूँ, वो पंजाब का क्रू था. छः दिन की हमारी शेखुपुरा की शूट थी, जिसमें कुछ लोग गाड़ी में ही सोते थे क्योंकि हम लाहौर ट्रैवल नहीं कर सकते थे और वहाँ पे एरिया में सिक्योरिटी के बहुत इश्यूज़ थे. वो जो आप मतलब आपको पता ही नहीं है, और हमें चौथे दिन पता चल रहा है कि सिक्योर ही नहीं है एरिया, और हमारे साथ और भी लड़कियाँ थी शूट पर. तो सबसे बड़ी बात तो ये कि अभी तक हमारे पास जो अभी आप फाइनेंसिस की भी बात कर रहे थे, फिजा आपको सामने की बात बता रही थी, हमारे पास इतने भी पैसे नहीं हैं कि हम प्रोडक्शन क्रू को उतना पे कर सकें जिनकी 14-14, 16-16 घंटे की शिफ्ट है, और बाज़ लोगों ने बैक एंड फोर्थ आके अगले दिन का भी काम करना है, और उनकी आंखें सूज जाती हैं, लिटरली ऐसा होता है. और वो फिल्म्स बाज़ बार हिट भी होती हैं और फ्लॉप भी होती हैं. ऑन दी अदर हैंड पंजाब में मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी, मेरा जो एक्सपीरियंस था वो औरत को एज अ बॉस समहाउ नहीं एक्सेप्ट करते. ये चीज़ मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि और लड़कियाँ भी इस फील्ड में आना चाहेंगी, तो उससे आपको बात बता ये क्या है, तो वो ऐसे बात करते जी बाजी हाँ जी, उन्हें फिर बताना पड़ता इसे को बहन है काम कर दो, तो वो पैसे देख के भी काम नहीं करेंगे, बहन है और थोड़ी चापलूसी करके वो काम करते हैं. अब ये वो बातें हैं कि आप सोचते कि यार ये फिल्म होगी कैसे, स्टोरी आ गई, स्क्रिप्ट आ गया, चार लोग आ गए, फिल्म बन जाएगी. बिल्कुल ऐसा नहीं होगा. इमोशनली, साइकोलॉजिकली एंड फिजिकली भी आप ड्रेन होगे एक पूरी फिल्म के प्रोसेस में. उसके बाद भी आपको नहीं पता कि मंजिल अभी मिलेगी या अभी सेकेंड और थर्ड फिल्म के बाद ये जाएगा. ऑन दी अदर हैंड अप नॉर्थ जो बालू माही की शूट थी, वो काफ़ी हद तक हमारी बेहतर थी. हालांकि अप नॉर्थ हम कहते हैं लोग पढ़े लिखे नहीं हैं, वो ये करते वो करते हैं, बट ट्रस्ट मी वो मोर काइंड थे टूवर्ड्स क्रू के, प्रोग्रेसिव थे. यस, प्रोग्रेसिव थे कि खाने पीने का ख्याल रखना है, टेंशन नहीं देनी. तो ये एक ओवरऑल कुछ चीज़ें थी जो मैं चाहती थी कि प्लीज़ प्रोडक्शन क्रू की भी आगे बात की जानी चाहिए, एडिटिंग की, डीपी की और लाइन प्रोड्यूसर्स की. ये सब लोगों के बगैर फिल्म नहीं होती.
लवली गुड स्टफ. जैसे कि हमारे बहुत सारे यहाँ पे स्टूडेंट्स जो हैं और उनको सबसे पहली बात गालिबन जब मेरे पास ये आते हैं प्रोडक्शन कोर्सेज के लिए, मैं सबसे पहली बात कहता हूँ कि यार अब मैं अगर बोलूँ कि कितने लोग डायरेक्टर बनेंगे तो आधे लोग हाथ ना उठाएं प्लीज़, तब जाके इंडस्ट्री का कुछ होगा. जब तक 90% लोग डायरेक्टर बनना चाहेंगे तो वो मसला है, बहुत बड़ा मसला है. जब और लोग आएंगे एंड दैट्स इंक्रीजिंगली दैट्स हैपनिंग. वी हैव पीपल लाइक मो अजमी हु जस्ट शॉट लाल कबूतर. मो इज़ वन ऑफ द मोस्ट प्रोग्रेसिव, वन ऑफ द मोस्ट ओपन माइंडेड जॉनरा बेंडिंग डी ओ पीज आई हैव नोन इन माई पास्ट years of work. Faiz Zaidi is also someone to look out for. Absolutely. And other people like, you know, music mein things are changing. I think overall there's a change and I think we need to obviously ride that change. Before we go towards the end, mujhe bas ek choti si baat ye main karna chahunga ke, and this is going to be almost like a, you know, like a continuation, to be continued type thing. कि हम एक सवाल ज़रूर करके इस पर थोड़ी सी शायद गुफ्त शनीद कर लें कि हम एज बीइंग पाकिस्तानी कंटेम्प्रेरी पाकिस्तानी आर्टिस्ट्स, व्हाट इज़ द काइंड ऑफ नैरेटिव दैट वी वांट टू सॉर्ट ऑफ पोर्ट्रे एंड लेट आवर इंडस्ट्री. एंड यू नो फिल्म इज़ सो स्ट्रॉन्ग अ मीडियम दैट अदर इंडस्ट्रीज एंड अदर mediums and other formats they sort of ride on to films and trends. Puri duniya ki history utha ke dekhte hain to film ke andar se trends nikalte hain. So wo narrative kya hai, wo baat kya hai, wo kaun se genre ke andar shumar hogi ya nahi hogi. For example is waqt to it's almost like I call it the gravel stage in Pakistani cinema right now, because abhi mujhe lag raha hai wo jisko kehte hain ki road banne se pehle mitti aur gara dala jata hai, is waqt wo ho raha hai. Because is waqt koi genre ki कैद नहीं है हमारे पास इस वक्त. हमारे पास हर किस्म की फिल्म आ रही है, एक्शन थ्रिलर आ रही है, कॉमिक चीज़ें आ रही हैं, फिल्म्स लाइक तीफा, फिल्म्स लाइक जवानी फिर नियानी, हर किस्म की चीज़ें आ रही हैं इस वक्त. तो व्हाट इज़ दैट डेफिनेटिव जॉनरा दैट्स गोइंग टू सॉर्ट ऑफ राइज अप इन द फ्यूचर, जस्ट अ गेस लाइक अ यू नो. आई थिंक ऑल जॉनराज नीड टू बी देयर. I think it's important that audiences have that choice. I think no one genre is better than the other genre. They're equally as difficult. So I think it's kind of great that in Pakistan you're seeing such different films. These guys make social comedies. Nadeem Jay makes a very different film. Saqib is doing Baji. I'm so excited for that film. Excited for your film. So I think every genre we should all be working in all sorts of genres. And that's when we'll truly be an industry, in my opinion. आई एग्री विद कमाल एक्चुअली कि सारे जॉनर्स, बिकॉज हर डायरेक्टर का अपना एक फोर्टे होता है, हर किसी को अपना तरीके का एक जॉनरा करना है. तो आई डोंट थिंक कि कभी भी ऐसा टाइम आएगा कि सब एक जैसी फिल्म्स बनाने लगेंगे. ये टाइम आ चुका है और उसकी वजह से फेल हो चुका है, ठीक है ना. एक दौर में सिर्फ गंडासे वाली फिल्म बन रही थी और उधर से हम गुजर चुके हैं. तो आई थिंक उस तरह का नहीं होना चाहिए कभी भी. यस, लेकिन आई एम सेइंग कि वो उस टाइम पे वही हुआ था कि एक चीज बनने लगा थी. एक जॉनरा होता है जो मुझे लगता है पॉपुलर जॉनरा, जैसे म्यूजिक में इसी तरह फिल्म में भी होता है कि जिस साल जो फिल्म हिट जाती है, कुछ ऐसे प्रोड्यूसर्स होते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं, बोलते हैं यार ऐसी बना दो. तो आई थिंक जितने भी डायरेक्टर्स हैं या स्टोरी टेलर्स हैं, उनको फिल्म उस बारे में बनानी चाहिए, उस जॉनर में बनानी जो उनकी इनर वॉइस है, जो उनके अंदर से आ रही है. अब चाहे वो एक्सपेरिमेंटल हो, चाहे वो डार्क हो, चाहे वो कमर्शियल हो, ठीक है. मतलब अगर हम लोग ने जब नामालूम अफराद बनाई है या एक्टर इंडो बनाई है, कभी भी ये सोच के फिल्म नहीं बनाई कि यार इसमें ये गाना डाल देंगे या इसमें ऐसा हो जाएगा तो फिल्म चल जाएगी, या आजकल ये जॉनरा चल रहा है, ऐसा नहीं है. बट अपेरेंटली एक ट्रेंड ज़रूर बनता है जो लोग थोड़े अरसे के लिए फॉलो करते हैं, और फिर ऑटोमेटिकली एक टाइम आता है जब ऑडियंस बहुत होती है तो आपको बदलना पड़ता है. तो आई थिंक जॉनरा सारे रहने चाहिए और सारे डायरेक्टर्स के डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल हैं, वो रहना चाहिए. सो समटाइम्स यू नो ऐसा भी होता है कि जैसे हमने जब नामालूम अफराद बनाई थी, ऑब्वियसली इट वाज नॉट अ लॉट ऑफ पीपल वर मेकिंग फिल्म्स देन. तो हमें ये बताया गया था कि जी एक डिस्ट्रीब्यूटर साहब ने कहा था कि जी आपकी फिल्म का नाम अच्छा नहीं है, इसको बदल दें. और आजकल नाम चल रहे हैं आधे अंग्रेज़ी और आधे उर्दू, तो आपका नाम आधा इंग्लिश में होना चाहिए और आधा उर्दू में होना चाहिए. उस टाइप फिल्में आ रही थी जिनके नाम आधे इंग्लिश में, इंडियन फिल्में आ रही थी जिनके नाम इस तरह के थे. तो फिल्म कन्विक्शन पे बनती है, और जिस चीज़ में आप बिलीव करते हैं आप वो बनाएं, और जो आपका जॉनरा होगा वो खुद ही बाहर आएगा. आई थिंक यू शुड नॉट लुक फॉर व्हाट इज़ पॉपुलर एंड व्हाट इज़ सेलिंग, यू नो.
Habib, would you like to add before we conclude? Yeah, I did want to. I think that's the main thing. कि जो आप movie बना रहे हो, you first and foremost have to believe in it, and you have to make it for the right reasons. Not just कि जी ये popular genre है या इससे मुझे सबसे ज़्यादा ads मिल जाएंगे and मुझे इसके लिए पैसे मिल जाएंगे या actors मिल जाएंगे. That is going to show to the audience and it's not going to be a strong product. So जब आपका product आप गलत रीजन से बना रहे हो और उसे ही नहीं बनेगा तो वो ऑडियंस को भी नज़र आता है. Sure. Sidney Lumet says in the first two pages of his book, actually, that if you can't tell someone on the street what your film is about in 2 to 3 lines in a conversation, then you're no good being a filmmaker. And I think that's something that we need to, you know, actually take home with us. Beagle, would you like to? जी, I would like to add to this जो आपने कहा. मुझे लगता है कि अगर 5 या 7 बरस पीछे की जो भी अभी बिगिनिंग है सिनेमा की उसमें देखा जाए तो बड़ा क्लियर डिवाइड नज़र आता है. एक तो ISPR फिल्म्स बनती हैं, ऑफ कोर्स द फौजी एजेंडा, नॉट द अवामी एजेंडा. फिर कमर्शियल मसाला फिल्म्स बनती हैं, और मैं कोई डेरोगेटरी टर्म्स में नहीं कह रही, डिस्क्रिप्टिव टर्म्स में कह रही हूँ, जवानी फिर नहीं आनी या पंजाब नहीं जाऊँगी या वट एवर. फिर आर्ट फिल्म्स बनती हैं लाइक केक और अर्थ और वरना वट एवर. तो अभी तक तो ये 3 टीयर्स नज़र आ रहे हैं जिसमें फिल्म बन रही है. मुझे लगता है कि आपका जो सवाल है वो शायद एक फेस ऑफ सिनेमा या एक आइडेंटिफिकेशन जो हम जिससे लोग आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि ये दिस इज बॉलीवुड. जैसे बॉलीवुड या ईरानियन सिनेमा को हम एक मिनट में जान लेते हैं कि अच्छा ईरानी फिल्म है या ये हॉलीवुड है या ये यूरोपियन है. उसमें एक तो कुछ वक्त लगेगा उसको बनाने में, और मेरा ख्याल है कि जो 3 जितने भी जॉनरस हैं वो आते चले जाएँ, उससे कोई उसका वास्ता नहीं है. जो सिनेमा देखने आने वाले लोग हैं वो ये आइडेंटिफिकेशन क्रिएट करेंगे बनाने वालों से ज़्यादा. अब होता यह है कि अगर सत्यजीत रे की बात करें, उस ज़माने में जो बंगाली फिल्म्स बनती थी जो उन्होंने बनाई थी, अब बंगाली मिडिल क्लास एट दैट टाइम वाज अ हाईली एजुकेटेड रिफाइंड इंटेलेक्चुअल क्लास ही वाज मेकिंग फिल्म्स फॉर, राइट. अब पाकिस्तानी मिडिल क्लास एक्सपैंड हुई है, नंबर में हुई है. इंटेलेक्चुअली मैं इसलिए अनफॉर्चुनेटली कहना चाहूँगी कि बीइंग अ राइटर आई डू गेट पॉलिटिकल एट टाइम्स. इतने पोरस होते हैं हम लिखने वाले कि एजुकेशन पे कोई काम नहीं किया गया इतने बरसों में, हेल्थ पे कोई काम नहीं किया गया. तो अब इतने बीमार ज़हनी तौर पर भी, जिस्मानी तौर पर भी जो एक क्लास है उसको आप, उससे आप क्या तवक्को रखेंगे कि वो क्या रिफ्लेक्ट करेगी. तो वक्त लगेगा कि उनको हम धीरे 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 उस तरफ लेकर आएँ, लेकिन वक्त लगाने के अलावा बहुत सारी और फोर्सेस को काम करना पड़ेगा, एजुकेट करना पड़ेगा अपनी क्लासेस को. कुछ तो बेसिक ही नहीं है तालीम, तो इंटेलेक्चुअल कहाँ से होगा. कोई इंस्पिरेशन नहीं बची हमारे लिए इन टर्म्स ऑफ लिटरेचर. जो लिखने वाले चले गए उनकी जगह पुर करने वाला कोई नहीं है. जो पोएट्री करते थे बहुत अच्छी, वो चले गए उनकी जगह पुर करने वाला. वो जो एक वॉइड है, चले भी गए और सेलिब्रेट भी नहीं किया. एग्जैक्ट. और वो जो वॉइड है, वो जो रह गई है जगह खाली, उसका रिफ्लेक्शन आता है सोसाइटी के ऊपर. तो वो भी एक वक्त है जो लगेगा. जब तक वो क्रिएट नहीं होता, आई डोंट थिंक कि आप अपनी आइडेंटिफिकेशन एज अ पाकिस्तानी सिनेमा इतनी आसानी से बना पाएंगे. बहुत अच्छे बैठे हैं फिल्म मेकर्स, ये सब बच्चे जो काम कर रहे हैं, लेकिन उनको जिसके लिए फिल्म बनानी है, हमने तो अभी तक एलीट सिनेमा को शुरू किया है. वी हैवंट प्रोवाइडेड मैसेस विद एनीथिंग एट ऑल. 700 रुपए की टिकट लेकर और पेट्रोल डलवा कर और 5 बच्चों को लेकर और कोक और वो पॉपकॉर्न्स खा के कौन एंटरटेन होगा इन फिल्मों से. वी नॉट इवन टॉकिंग इन देयर लैंग्वेज. तो अभी वक्त है, लेकिन जिस तरह चल रहे हैं मुझे लगता है बहुत पर लगा के चल रहे हैं. वेरी गुड, वेरी गुड. दैट्स अ ग्रेट, दैट्स अ ग्रेट जॉब. दैट्स अ सुपर हाई पॉइंट. आईड लाइक टू एंड जस्ट टू कंक्लूड, आई वुड से माय साइलेंट प्रेयर इज दैट इन द इयर्स टू कम आवर नैरेटिव बिकम समथिंग दैट इज नॉट ओनली हार्टफेल्ट, दैट इज ऑल्सो अवेयर सोशली. For not only ourselves, but you know, it also talks about people around us, people who are suffering, people who are going through problems. We talk about issues like, for example, I think it's a cultivation that you two have gone through over 4 films. Aur aakhri film pe I thought the best thing was the balance, man. You know, you guys had that balance of talking socially but not just becoming a social film, and at the same time आपने वो वाले सारे एलिमेंट्स जिनसे लोग आपको आइडेंटिफाई करते हैं वो किया. सेम गोज विद कमाल. सो आई जस्ट होप यू नो कलेक्टिवली, एंड इसमें आगे जाके आप लोग भी आ रहे हैं अब सब हमारे साथ,
याद रखें इंडस्ट्री फ्रटर्निटी इट्स ऑल अबाउट बींग कलेक्टिव. इंडिविजुअल की बिल्कुल आइडेंटिटी अपनी जगह होती है लेकिन इंडिविजुअल कर कुछ नहीं सकता. आप जब तक एज अ फ्रटर्निटी कलेक्टिव वी आर लुकिंग एट टीम्स हियर, वी लुकिंग एट कमाल एंड मो, वी लुकिंग एट फिजा एंड नबील, सो इट्स ऑल टीम्स राइट. सो दिस इज वॉट वी गॉट टू सेलिब्रेट. वी गॉट टू सेलिब्रेट ईच अदर एंड रिकग्नाइज ईच अदर्स पावर्स एंड वर्क कलेक्टिवली. अ बिग हैंड फॉर आवर एंटायर sure. Okay, so before we conclude, is there a Q&A? Nabeel? We want to open the floor to the audience if anybody would like to ask questions. Saklan Zaidi saab, ji, ye microphone unki taraf. यार ये अपना नवीन साहब और ख़ास तौर पे ये कमाल साहब से सवाल है. कराची को हम ट्रैक कर रहे हैं जी, वो शौकत सिद्दीकी के खुदा की बस्ती, फिर वो एजाज साहब एक गाने के अंदर, ख्वाजा खुर्शीद अनवर ने एक फिल्म बनाई थी जिसमें गाना था या रोशनियों के शहर बता, फिर उसके बाद वहीद मुराद ने कराची में हमें फिराया जी, वो कायदे आज़म का मदार बन रहा है, वो कौन सी फिल्म थी, हीरो पत्थर. फिर उसके बाद एक लंबा गैप आता है, फिर परवीन शाकिर ने उसको एक प्रोस्टिट्यूट के तौर पे लिखा कि लोग इसका क्या हशर कर रहे हैं. फिर लॉरेन गाये ने उस कराची पे काम शुरू किया, एक किताब लिखी ऑर्डर डिसऑर्डर. फिर एक नावल आया उर्दू में जिसको सियासी तंजीम ने गायब करा दिया, एक एक दुकान से गायब करा दिया, जो सियासी तंजीम पे वो नावल लिखा गया था 2007 के अंदर. तो ठीक है, तो अब इन सब ने, उस नॉवल का नाम था कराची वाले, अब हम ट्रैक करते रहे, लेकिन आप लोगों ने जो अपनी फिल्म में कराची को जो एक स्कल्प्ट किया है, वो मैं जानना चाह रहा हूँ, आप दोनों की फिल्मों में ना कराची नज़र आया हमें ना, कि हमने कहा यार यहाँ बैठ गए तो हमने बड़े तो आप में कैसे वो तराज खराज कैसे करी, जरा वो वर्क फ्लो में जानना चाह रहा हूँ जी. अस्सलाम वालेकुम. अच्छा, साफ सुथरा वाला नहीं दिखाया, चाहते हैं दिखाना लेकिन अनफॉर्चुनेटली कराची साफ है नहीं, तो बड़ा मुश्किल है उसको दिखाना. हमें एक्चुअली रोड साफ करवाने पड़ते हैं जब हम शूट कर रहे होते हैं, साफ दिखाना होता है कराची को तो बहुत एफर्ट है, गंदा दिखाना आसान है. एनीवेज सर, आपका सवाल जो है, मैं ये कहना चाहूँगा कि आई एम फ्रॉम सखर, मेरी सारी पढ़ाई वहाँ की है. इंटर के बाद मैं कराची आया था इन 2004, तो गुलशन इकबाल में मेरा घर था और स्ट्रगलिंग डेज में बस में बहुत सफ़र किया है. तो जो बस की राइड होती थी ना, समझ लें आप कोई सोराब गोट से लेके बिलावल चौरंगी तक, वो समझ लें सारी चीज़ थी जो ऑब्ज़र्व होती जा रही थी नामालूम अफराद के लिए उस दौर में, जो जिस तरह की बिल्डिंग्स हैं, जो एक कल्चर है, जिस तरीके से ख़ास तरीके से लोग यहाँ पे बोलते हैं, जितनी गुटके से मोहब्बत की जाती है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो है वो आप क्या कह रहे होते हैं एज एन आर्टिस्ट या एज एन राइटर या डायरेक्टर ऑब्जर्व कर रहे होते हैं. तो वो सारी चीज़ें जो थी ना, वो तकरीबन समझ लें 10 साल जो कराची जहन में बसा हुआ था ना, और बहुत सारी ऐसी लोकेशन होती थी, आई रिमेम्बर जब हम गुजर होते थे तो देखते तो दिल में आप ये सोचते थे कभी इधर शूटिंग करेंगे, कभी ऐसा कुछ करेंगे. तो वो आई थिंक वो सारी चीज़ एक विद टाइम सारी चीज़ जमा होती जा रही थी और फिर वो नामालूम अफराद की सूरत में जो है वो निकल कर बाहर आई. और जैसे बीगुल ने कहा था कि हमारी भी फिल्म में यही कोशिश रही है कि नॉट जस्ट सिर्फ एक्टर्स एक कैरेक्टर प्ले कर रहे हो लेकिन शहर का भी एक कैरेक्टर था, बिकॉज हम लोग फिल्म बना रहे थे हड़तालों पर और हड़ताल कराची के अलावा कहीं होती नहीं है, तो उसका बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर था कराची का. तो ये सारी चीज़ें जो है वो इतने अरसे में जो जमा कर ली थी कि बहुत कुछ था दिखाने के लिए. थैंक यू. आई थिंक सेम एज नबील, बड़ा हूँ कराची में, आई जस्ट ऑलवेज ऑब्जर्व. मैं बहुत ही एक शाई इंट्रोवर्ट बंदा हूँ, तो मैं कोने में बैठ के बस देख रहा होता हूँ चीज़ों को. तो आई डेफिनेटली ओवर द ईयर्स इज केप्ट अ लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन और फिर रिलाइंग ऑन माई क्रू, अली अब्बास जो हैं उनसे ऑब्वियसली, उनके स्क्रिप्ट से बहुत चीज़ें आई हैं. मेरे जो लाइन प्रोड्यूसर थे ओवैस शमसी, हु बाबर नोज वेरी वेल, आई यूज टू कॉल हिम इनटू माय रिहर्सल्स. उनसे मैं कहता है हम गाड़ी चोरी करने की बात कर रहे हैं तो ये सही तुम्हें लग रहा है, तो वो कहते थे बॉस शेरशाह का आप मैंशन करें, वहाँ राशिद डेंटर होगा वो काटेगा गाड़ी, सो आई वाज लाइक दैट्स ग्रेट. सो आई थिंक बींग ओपन टू
film is a collaborative art form. If I wanted to do alone, I'd probably be painting in a corner or something. So I think being open to other people's ideas, actors added so much. So just collective experience, that's how we brought Karachi to life. I think that's the best answer. Brilliant. Is there any other questions? We'd like to take maybe another question from the audience. There's someone, gentleman, raising his hand in the back over there. Ye mic le jaye. Assalamu alaikum. Ji, I want to ask that what does it take to make a good sequel? It always depends of what you are making a sequel of. Not every film is sequel savvy. You know, we need to understand ki agar meri film hit ho gayi iska matlab ye nahi hai ki uska sequel aana hi aana hai. और ये एक फार्मूला बन जाता है जो कि आप समझते हैं एक कहानी के अंदर कंटिन्यूएशन की जब तक के स्पेस नहीं होगी जब तक आप उसके आगे कुछ बना नहीं सकते तो कुछ प्लॉट्स ऐसे होते हैं जो सीक्वल में जा सकते हैं कुछ प्लॉट्स ऐसे नहीं होते जो नहीं जा सकते तो अगर आपकी फिल्म सुपर हिट भी हो गई है और आपको लगता है कि यार ये अगली बार ये नाम फिर बिक जाएगा लेकिन आगे उसके अंदर कुछ करने के लिए समझ में नहीं आ रहा तो उसका सीक्वल नहीं बनना चाहिए इट इज़ द प्लॉट इट्सेल्फ यू नो अगर आपकी लाइक आई सेड या एंड बीगल कैन ऑल्सो you know throw some light on this I said, yeah. So I did make a sequel of all my films only Aman Wafa because I thought that had more to say I think yes she's explained it a sequel why would you need a sequel is the biggest question first I would not go for a sequel actually but as a writer I would not like to I would like to write something else bahut jaldi hum ukta jate hain apni cheez se we want to get out of it and move on at times kyunki agar stuck ho jate hain to fir usse nikalna bada azab hota hai sequel it all depends I think it has a lot of commercial pull to it ek cheez bahut achhi chal rahi hoti hai to commercially jo dekha jata hai aam taur par they would like to you know in cash more into it ki acha chalo agar ek cheez chal rahi hai to log uska naam sunke dobara aayenge usko dekhne बट जैसे फिज़ा और नबील का जो सीक्वल है इट्स वो उस तरह का सीक्वल नहीं है वो इट्सेल्फ एक इंडिपेंडेंट एक चीज़ है जो उसके अंदर से निकली है गुड स्टफ द वन ऑफ द बेस्ट थिंग्स अबाउट कमाल्स फिल्म लाल कबूतर इज द टाइमिंग डेढ़ घंटे में फिल्म रैप हो जाती है मज़ा आ जाता है हाई पॉइंट होता है आई फील इस फोरम का भी हाई पॉइंट गुजर गया 5 सेकेंड 10 सेकेंड पहले आई थिंक आई लाइक टू रैप इट अप वन मोर राउंड ऑफ अप्लॉज थैंक यू Thank you everyone for being here and thank you everyone these people over here are telling me to keep setting I don't know what's going on thank you yeah. thank you this is not working mic is not hello yeah thank you for that amazing session I would like to request the guest to remain seated and I would request Mr. Taimur Suri to come on stage and present the memento of appreciation to our esteemed guests Yeah. First, Miss Beagle. First, Miss Beagle. Next up, Mr. Kamal Khan. Mr. Nabeel Qureshi. Miss Fiza Ali Mirza She was the most outspoken character on the
Miss Sadia Jabbar. Mr. Habib Paracha. And our very own Mr. Babar Sheikh. Thank you for being a great audience. We hope to see you tomorrow, day 4 of Zap Media Festival. Thank you so much, guys. Students are requested to leave the hall in a civilized manner.